ओहो समझ नहीं है मछलियाँ कहाँ है लेकिन बहुत गंदा है ना पन्नी जमनिया कुछ झाड़ वगैरह तेरी मजा आ गया भाई। तो सही भाई चिकन रोल लावा जाए कौन तुमकी? हाँ भैया और क्या तो फ़ोन करिए हम फिर जाइए दे देते हैं। हाँ मैं तुमको एक चीज़ दिखा रहा हूँ इधर एक चीज़ दिखा रहा हूँ दोबारा से मछली दिखा रहा हूँ। ये जैसे मैं ऐसे करूँगा ये देखो मछली मछली ये देखो छोटा छोटा क्या है पता नहीं दिख रहा है नहीं पर ये सब सारी मछलियाँ हैं सब मछली का बच्चा है। अरे तोरा बच्चा है सारे जैसे